हेलो गाइस, मेरा नाम है अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं स्मार्ट स्किल्स यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप माउस के ऊपर जो है वो साउंड कैसे लगा सकते हैं। आप कहीं पर भी क्लिक करेंगे ना तो आपको जो है वो साउंड आएगा। ठीक है, आप अपनी मर्ज़ी का भी साउंड लगा सकते हैं और सिस्टम की अपनी भी साउंड है, उनमें से भी कोई भी लगा सकते हैं। तो आपने करना क्या है कि यहाँ पर स्टार्ट वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जो है वो कंट्रोल पैनल लिखना है सर्च बॉक्स के अंदर, या कंट्रोल पैनल को सिंपल ओपन कर लें। ठीक है, इसके अंदर आपको ज़्यादा सेटिंग मिल जाती है सिस्टम की। तो इसके अंदर जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्डवेयर एंड साउंड, आपने इस पर क्लिक करना है। ठीक है, और यहाँ पर साउंड के अंदर एक ऑप्शन है चेंज सिस्टम साउंड्स, आपने इसके अंदर आना है और यहाँ पर जो है वो आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। आपने जो है वो यहाँ पर सेलेक्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, ये रहा। ठीक है, आपने इसको सेलेक्ट करना है, मतलब आप कोई भी चीज़ सेलेक्ट करें तो उस पर आपको जो है वो साउंड आएगा। ठीक है, तो इसको आपने सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर देखें नन है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है कि आप जो है वो अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के अंदर साउंड पढ़ें, वो भी यूज़ कर सकते हैं। ब्राउज़ पर क्लिक करें, वो सेलेक्ट कर लें। ठीक है, एक तो ये ऑप्शन है और दूसरा जो है वो यहाँ पर नन का ऑप्शन है, मतलब कोई भी इस वक्त साउंड सेलेक्ट नहीं है। तो आप इस पर क्लिक करें, यहाँ पर बहुत सारे जो है वो साउंड्स हैं, आप इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो आपकी मर्ज़ी है, आप अपने हिसाब से जो है वो यहाँ पर एक सेलेक्ट कर लें। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर टच पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि कौन सा साउंड है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो आपको आवाज़ आएगी। अभी शायद आवाज़ ना है क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो सिर्फ माइक की आवाज़ जो वो रिकॉर्ड हो रही है। तो खैर यहाँ पर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको आवाज़ आएगी कि कौन सा साउंड है। तो अगर आपको पसंद आता है तो अच्छी बात, नहीं तो यहाँ पर चेंज कर लें। उसके बाद अप्लाई पर क्लिक करें और ओके पर क्लिक करें। ठीक है, तो वो साउंड जो है वो आपका सेलेक्ट हो जाएगा और आप कहीं पर भी क्लिक करेंगे तो आपको वही साउंड आएगी जो आपने सेलेक्ट किया होगा। उम्मीद है आपको बात की समझ लग गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को अपना लाइक ज़रूर करना है।